दोस्तों अब हम इस एयर कंडीशनर के आपको फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में बताते हैं। नॉर्मली आपको इस एयर कंडीशनर के अंदर जो 100% कूलिंग कैपेसिटी मिलती है वो 5100 वाट की मिलती है, और एक्चुअल टन के हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करें तो ये एसी आपको 1.45 टन का मिल जाता है।